क्या आपका बच्चा भी मुसलसल छींक रहा है और आप उसके लिए परेशान हैं? तो घबराइए नहीं। ऐसी कंडीशन को नियोनेटल स्नीजिंग कहते हैं, जिसमें बार बार बच्चे को छींकें आती हैं। इसका सबब नाक में जलन या सफाई के अमल की वजह से होने वाली इरिटेशन भी हो सकती है। ये खुद ब खुद ठीक हो जाता है और आपने सिर्फ नाक की सफाई का ख्याल रखना है बच्चे की। ऐसी मज़ीद वीडियोस जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।